बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ खालिद महमूद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल व्लॉगर खालिद। आज हम बात कर रहे हैं एक बड़े ही अफसोसनाक मौजू पे। अफसोसनाक इसलिए है कि इसमें झूठ है, इसमें पता नहीं क्या कुछ है। क्योंकि मैं खुद एक मकैनिक हूँ, तो मैंने ये मेरा 40 साल का तजर्बा है एसी मकैनिक में, ये जितने भी काम है इसमें। तो मैंने अपनी ज़िंदगी में देखा कि माजरत के साथ बहुत से जो मकैनिक है, मैं सबको नहीं कह रहा, बहुत से मकैनिक जो हैं, ये जो भी मकैनिक है कार के या किसी भी चीज़ के या एसी वगैरह के, ये ज़्यादातर जो है ना वो झूठ बोलते हैं। झूठ बोल के अपना जो रिज़्क है ना वो कमाते हैं। तो शुरू में दुआ ही कर सकते हैं कि अल्लाह ताला उनको सच बोलने की और इसके हलाल कमाने की तौफीक दे। अब मैं बात कर रहा हूँ कि एसी के मौजू पे। आपको ये बात अक्सर सुनने में मिलेगी कि जी एसी की गैस ख़त्म हो गई, या आपका फ्रिज काम नहीं कर रहा, इसकी गैस ख़त्म हो गई। ठीक है, साथ में एक ये पीस लगाया, साथ में इसकी गैस भरी, 6000 दे दें, 7000 दे दें, 3000 रुपये गैस का दे दें, ये दे दें। तो ऐसा तो है ही नहीं। ये जो गैस है ना, ये तो सारी उम्र नहीं ख़त्म होती। गैस तो 100 साल नहीं ख़त्म होती, जैसे मैंने थंबनेल पे लिखा है। गैस इसमें होती कितनी है? फ्रिज में 200 ग्राम 250 ग्राम तो गैस होती है। अगर वो कहीं से पाइप टूटता है, लीक होती है, तो वो तो 1 घंटे में जाएगी। छोटी लीक है तो 1 दिन में 2 दिन में चली जाएगी, ख़त्म, फिनिश। और जहाँ से वो लीक होगी वहाँ से तेल बाहर आ जाएगा। आप खुद ही चेक कर सकते हैं पीछे पाइप से कहाँ से तेल बाहर आया, यहाँ से ये लीक है। लेकिन लीक ना हो तो वो सारी उम्र उसने ख़राब होना ही नहीं, उसने ख़त्म होना ही नहीं। कौन सी ये गैस स्प्रे होती है? गैस स्प्रे थोड़ा होती है, बस वो तो एक फंक्शन है जिसके साथ वो उसको ठंडा करती है। इसी तरह ही जो मामला वो इसका है एसी का, एसी की गैस ख़त्म नहीं होती, कोई भी हो, वो भी सेम इस तरह लीक होगी तो ख़त्म होगी, अदरवाइज ख़त्म नहीं होगी। मैं आपको बताऊं कि जो एसी की गैस है ना, उसमें 1 किलो, 1 किलो से भी कम, अगर बड़ा यूनिट है तो ज़्यादा हो गई। लीक होगी तो 1 घंटा भी नहीं चलेगी। अगर वो ख़त्म हो जाती है, अगर वो लीक नहीं होती तो वो कभी भी ख़त्म नहीं होती, चलती रहेगी सारी उम्र। आपको जब ये सीज़न आ गया, अभी आप एसी वो करवाएंगे, एसी वाश वगैरह करवाएंगे, तो आपको ये बात सुनने को मिलेगी कि जी वो इसकी गैस लीक है। ऐसा कुछ नहीं है, बिल्कुल नहीं है। आपका जो आउटडोर है उसके साथ 2 पाइप लगे, एक पाइप बारीक है, एक मोटा है। ठीक है, जो मोटा पाइप है ना उसको हाथ लगाएं, अगर वो ठंडा है ना तो आपकी गैस उसकी पूरी है। ज़रूरत है सिर्फ एसी को धोने की, वो आप किसी भी मैकेनिक से, खुद मैं नहीं कहूँगा कि धोएं। मैं बिल्कुल आपको रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप एसी को खुद वाश करें, क्योंकि जब आप एसी को खुद वाश करेंगे ना तो कहीं ना कहीं पानी लगेगा और आपका नुकसान हो जाएगा। बिल्कुल मत करें, किसी मैकेनिक को बुलाएं प्रॉपर, वो जो है आपका एसी वाश करें। लेकिन ये जो है ना मामला गैस डलवाने का, ये बिल्कुल ना करें। कोई गैसें नहीं ख़त्म होती, कोई कुछ नहीं होता। हम जो है ना वो हमने कसम खा ली है, हमने सोच लिया है कि हमने झूठ बोलना है तो हमने रिज़्क मिलना है। पता नहीं क्यों हमारे जिन्हों में ये बात बैठ गई है कि हमें हलाल रिज़्क नहीं मिलना। अब देखें, ये सारी ना पैसे की दौड़ लग गई है एक अजीब सी। बाजार में दूध खराब मिल रहा है, बना जो खुद बनाते हैं ये केमिकल से, वो मिल रहा है। क्यों मिल रहा है? क्योंकि उनको दौलत चाहिए। हर बंदा शॉर्टकट के चक्कर में है, इसीलिए एक अजीब सी अफरा तफरी मुल्क में फैल गई है, लोगों में फैल गई है। तो इस अफरा तफरी से बचने का एक तरीका है, थोड़ा सा सुकून करें, अल्लाह से रजू करें, सच बोलें। आप जितना रिज़्क कमाएंगे ना उसमें बरकत होगी। अल्लाह ताला आपके काम में बरकत दे, अल्लाह ताला आपके काम में आसानियाँ दे, आमीन। तो आपसे दरख्वास्त है कि ये जो मामला है ना झूठ वाला, इसको छोड़ दें। ये जो गैसें डालने वाले मामला हैं इनको छोड़ दें, तो सच बोलें। सच में आपको
अजब मज़ा आएगा। आपने देखा था इकरार हसन का प्रोग्राम, उसमें मैंने एक तार चेंज की, उसने कहा इसका तो ये ख़राब है, इसका वो ख़राब है, इसका वो ख़राब है। ख़राब तो कुछ भी नहीं था, उन्होंने तो तार निकाले थे। तो हमारी ये जो आदत बन गई है, हमारी जो एक ये स्टाइल बन गया ना कि हमने झूठ ही बोलना है, हर बात में ही हमने झूठ बोलना है, तो वो मामला जो है ना आपको और तरफ ले जाएंगे। वक्ती तौर पर तो शायद को 2-4 रुपये इकट्ठे हो जाए, लेकिन वो निकल जाएंगे। तो इसलिए आपसे दरख्वास्त है कि ऐसा ना, मैकेनिक साहब से दरख्वास्त है कि ऐसा ना किया करें। और जो आप लोग हैं, कस्टमर हैं, आपसे भी दरख्वास्त है कि उनका हक उनको दिया करें, ताकि उनको दायां बायां ना करना पड़े। वो भी बाज़ ज़बा मजबूर हो जाते हैं, मजबूर होकर ये काम करते हैं। तो आप भी उनका हक उनको दिया करें, दाएं बाएं ना क्या किया करें। और ये जो गैस वाला मामला ना, इससे ज़रा बचें। कोई हर साल गैस नहीं डलवानी होती, कुछ नहीं करना होता, उसको साफ़ करवाएं, उसके फ़िल्टर साफ़ करें। अल्लाह अल्लाह खैर सलाह। अल्लाह ताला आप सबके लिए आसानियाँ पैदा करें। अल्लाह ताला मैकेनिक हज़रात के लिए आसानियाँ पैदा करें। आपको एसी के बारे में, फ्रिज के बारे में कोई मशवरा चाहिए हो, आप कमेंट करें, मैं आपको जवाब दूँगा। और इंशाल्लाह बेहतरीन जवाब होगा, सच पे मबनी जवाब होगा। फिर किसी और व्लॉग में आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।